अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास ये एक फ़ोन रिपेयर होने के लिए आया है जो सैमसंग का है। इसका पैनल चेंज करना है। मैं इसका नया पैनल ले आया हूँ। पुराना पैनल भी इसका ऑन है। मैं आपको ऑन करके चेक करवाता हूँ। यहाँ पे डिस्प्ले दिखाता हूँ पर उसके अंदर लाइनें हैं तो कस्टमर बोल रहा है कि भाई आप पैनल चेंज कर दो। यहाँ पे ये देखें, ये A21S है और इसके अंदर ये जो लाइनें हैं ना, ये लाइनें आई हुई हैं तो कस्टमर बोल रहा है कि भाई पैनल चेंज कर दें आप। तो ये इसका नया पैनल है, मार्केट से मैं लाया हूँ, बिल्कुल फ्रेश। तो इस वीडियो के अंदर मैं ये पैनल चेंज करने वाला हूँ और आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि आपने किस तरह से सैमसंग के फ़ोनों के पैनल चेंज करने हैं और किन किन बातों का पैनल चेंज करने के दौरान ख्याल रखना। फ़ोन मैंने ऑलरेडी पहले से खोल लिया था ताकि टाइम बचे और वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो सके, ठीक है। तो अभी मैं इसका पैनल भी उतार लेता हूँ। सबसे पहले आप बैटरी कनेक्टर निकाल दें इसका, उसके बाद आप पैनल का कनेक्टर निकालें। ये वाला पैनल कनेक्टर निकाल दिया। अब ये एक ही कनेक्टर है जिसके ऊपर आपका पैनल चलेगा और आपका जो चार्जिंग जैक वगैरह और बाकी चीज़ें वो भी चलेंगे। इसको मेन रिबन कहते हैं, मेन फ्लेक्स, ठीक है। और ये जो कनेक्टर लगा हुआ है ये पैनल का कनेक्टर लगा हुआ है, ये वाला कनेक्टर ये पैनल का है, एलसीडी का है। इसको आप हटा दें, ये थोड़ा चिपका हुआ होता है गम से। ट्यूज़र की हेल्प से आप इसको निकाल सकते हैं ईज़िली। तो यहाँ पे ये निकल जाएगा ईज़िली। मैं इसको निकालता हूँ। यहाँ पे ये देखें, ये निकल गया है, ठीक है। अब आपने जो पैनल ख़राब है वो उतार लेना है। अब मैं इस पैनल को उतार लेता हूँ। ये पैनल वैसे भी बाहर आ रहा है एक साइड से, तो मैं इसको ऐसे ही निकाल लूँगा बिना गर्म किए और बिना एक्सरे कार्ड के, ऐसे ही निकल जाएगा ये। तो मैं इसको निकाल लेता हूँ। यहाँ पे ये देखें, एक साइड से उठ रहा था तो मैंने नाखून की मदद से इसको निकाल लिया। अब ये यहाँ से नहीं निकल रहा है तो एक्सरे कार्ड ले लेते हैं। एक्सरे कार्ड से ये जो आराम से निकल जाता है। ये जो 9D गिलास होते हैं उनमें ये लगा हुआ होता है, ये आप ले सकते हैं। तो इस तरह से आपने पैनल को पूरा निकाल लेना है, आराम से निकालना है, तसल्ली से। ये पैनल इसलिए मैं आराम से निकाल रहा हूँ, ये मेरे किसी और काम में आ जाएगा फ़ोन चेक करने के लिए। और ये वाटर डैमेज फ़ोन आया था मेरे पास, ये पानी में गिरा हुआ था, ये देख सकते हैं आप। ये जो रात को फ़ोन आया था तो कस्टमर ने बोला कि भाई पैनल चेंज कर दें इसका, और पैनल भी पानी में जाने की वजह से ही ख़राब हुआ है, ठीक है। अब आपने करना क्या है, ये कड़ा साफ़ करना है। इसको कहते हैं कड़ा, और इसके अंदर ये गम लगी हुई है, आप देख सकते हैं। ये जो गम होती है ना, जो पीला वाला पैनल लगा होता है वो गम से चिपकाया हुआ होता है। तो इसको आपने साफ़ करना है, बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ़ करना है कि इसके अंदर कोई किसी भी तरह की कोई भी चीज़ ना रहे, ठीक है। जितना अच्छा आपका कड़ा साफ़ होगा उतनी अच्छी आपके पैनल की फ़िटिंग होगी। तो मैं यहाँ पे जल्दी से इसका कड़ा साफ़ कर लेता हूँ। और यहाँ पे देखें, तकरीबन मैंने कड़ा साफ़ कर लिया। अब ये गम लगानी होती है। अब गम जो है ना, इसकी इस जगह पे नहीं लगानी होती है क्योंकि यहाँ पे सेंसर होता है। अगर यहाँ पे आप गम लगा देंगे तो कस्टमर का सेंसर बंद हो जाएगा। तो इस जगह गम नहीं लगानी होती है। ये जो ज़रा सी जगह होती है ना, ये आपने छोड़ देनी होती है, ठीक है। और यहाँ ऊपर आपने जाली भी लगा लेनी होती है। मैं ये जाली लगा लेता हूँ जल्दी से। अब यहाँ पे देखें, मैंने जाली भी लगा दी है, ठीक है। अब इसके ऊपर आपने गम लगानी है, ठीक है। ये गम है, ये मैं लगाता हूँ। गम लगाने के बाद हम इसके ऊपर पैनल चिपकाएंगे। और गम आपने ना इतनी ज़्यादा लगानी है ना इतनी कम लगानी है। आपने मतलब ज़रूरत के हिसाब से ही गम लगानी है। बहुत ज़्यादा लगा दोगे तो भी मसला है, बहुत कम लगा दोगे तो भी मसला है। बहुत कम लगाओगे तो पैनल जो है ना, कस्टमर का कुछ दिनों के बाद ख़ुद ब खुद बाहर आने लग जाएगा। और बहुत ज़्यादा लगा दोगे तो पैनल के बाहर तक सारी गम आ जाएगी और पैनल के नीचे जो एलसीडी होती है ना, उसके अंदर भी गम चली जाती है। एलसीडी के अंदर नहीं जाती है पर एलसीडी की जो बैक साइड होती है उसके नीचे चली जाती है। कल को अगर अल्लाह ना करे कस्टमर के हाथ से फ़ोन गिरता है, टूट जाता है और वो गिलास चेंज करवाता है तो गिलास उसका चेंज नहीं हो पाएगा क्योंकि वो उस टाइम वो जो हम गम ज़्यादा लगा देते हैं उसकी वजह से वो एलसीडी के नीचे चला जाता है। तो वो कस्टमर के बाज़ दफ़ा एलसीडी टूट जाती है, पैनल टूट जाता है, वो गिलास चेंज नहीं करवा पाता है और बाज़ दफ़ा उसके पेपर ख़राब हो जाते हैं। तो गम आपने आपके ज़रूरत के हिसाब से लगानी है, ना ज़्यादा ना कम। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ना ज़्यादा गम लगाई है ना कम लगाई है, पूरी पूरी लगाई है। मतलब ज़रूरत के हिसाब से लगाइए, इतना आपने नॉलेज में रखना होता है, ठीक है। अब ये पैनल है
तो इस पैनल के ऊपर ये जो पेपर लगे हुए हैं, ये पेपर आपने हटा देने। ऊपर एक पेपर लगा हुआ है और एक ये रिबिन पे पेपर लगा हुआ है, ये दोनों पेपर आपने लाजमी रिमूव करने हैं। अगर आप पेपर रिमूव नहीं करेंगे ऊपर वाला, तो जो कस्टमर होगा ना, उसका जो फ्रंट का कैमरा होगा वो ब्लर आएगा, ठीक है, इस पेपर की वजह से। क्योंकि पेपर आगे आ जाएगा तो कैमरे का ज़ाहिर सी बात है रिज़ल्ट सेट नहीं आएगा, सही नहीं आएगा। तो बाद में ऐसा हो सकता है कि कस्टमर आपके गले में आ जाए, तो फिर वो बोलेगा कि भाई ये मुझे सही करके दो, और फिर आपका ही लगा हुआ पैनल आपको उतार के दोबारा फिक्स करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंने उतार दिया। अब इसकी जो नीचे वाली रिबिन होती है ये भी आपने उतार लेनी होती है। अगर ये नहीं उतारोगे तो इसके टच के अंदर मसला रहेगा। अगर ये लगा दोगे तो इसको अर्थ मिल जाएगा, और जो ऑटो टच वाली टेंशन होती है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। इसको आपने ख्याल से निकालना है, एहतियात से। ऐसा नहीं कि ये निकालते हुए आप रिबिन डेबिन कर लें या कुछ रिबिन में कट लग जाए तो फिर डिस्प्ले ख़राब हो जाएगा आपका, ठीक है। ये देखें, इस तरह से आपने चिपका देना है, इस कनेक्टर को सीधा करना है और उसके बाद आपने पैनल को प्रॉपर फिक्स कर देना है, ये ठीक है। अब यहाँ पे पैनल को आपने प्रॉपर फिक्स करना है। अब बिठाते हुए आपने ज़्यादा दबाना नहीं होता है पैनल को, बस आपने उसको उसकी जगह पे बिठाना होता है। अब ये कनेक्टर आप इस जगह से जहाँ से हमने पहले उतारा था वहाँ उसको सीधा कर देंगे। यहाँ पे ये देखें, ये कनेक्टर लग गया। अगर ये कनेक्टर ना लगे तो नीचे थोड़ी सी हल्की सी गम लगा लें आप लोग, बस कनेक्टर लग जाएगा। और उसके बाद ये मेन पावर रिबन जो होती है ये आपने लगानी होती है, ठीक है। तो ये मैं जल्दी से लगा देता हूँ। ये कनेक्टर इजीली बैठ जाते हैं, आप इनको अपनी जगह पे बिल्कुल परफेक्ट रख के ऊपर से हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट बैठ जाएंगे, ठीक है। ये हो गया। अब ऊपर पहले आपने ये वाला मेन कनेक्टर लगा देना है इस कनेक्टर के ऊपर, ठीक है। बैटरी का कनेक्टर आपने बाद में लगाना होता है, अब आपने बैटरी का कनेक्टर लगाना है, ठीक है। ये बैटरी का कनेक्टर लग गया यहाँ पे जी। ये चीज़ें हो गई ओके। अब हम फ़ोन को ऑन करके चेक करते हैं कि डिस्प्ले हमारा ओके है या नहीं। तो ऑन कर लेता हूँ जल्दी से मैं, और यहाँ पे ये देखें डिस्प्ले हमारा ओके हो गया। अब हम इस फ़ोन को प्रॉपर पैक करते हैं, जल्दी से मैं पैक कर लेता हूँ। पैक करने के बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसकी लुक कैसी आती है। तो जल्दी से मैं इसको पैक करता हूँ। अच्छा, फ़ोन पैक करते हुए जिन बातों का ख्याल रखना होता है वो ये होती है कि जब ये आप बैग लगाते हैं इस तरह से, जैसे ये मैं लगा रहा हूँ, तो इनके लॉक होते हैं, तो लॉकों को बिठाना होता है प्रॉपर, ठीक है। अब इन लॉकों को बिठाने के लिए पैनल हमारा नया नया लगा होता है तो बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेस कर देंगे तो नीचे अगर हमारे पैनल के ऊपर हल्की सी भी दाब आई तो पैनल टूट जाएगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे जो ये है कि आप जिस मोबाइल के जो स्क्रू खोलें वही आपने वापसी लगाने हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने छोटे स्क्रू खोले थे और उसकी जगह आपने बड़े साइज़ के लगा दिए। अगर आप ऐसा करोगे तो वो जो स्क्रू होगा वो आपके पैनल के आर पार हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, और पैनल के अंदर लकीरें आ जाएंगी, डॉट आ जाएंगे, एलसीडी ब्लिंक करने लग जाएगी, और भी बहुत सारे मसले बन जाते हैं। मसले जितने भी बनेंगे सारे पैनल में बनेंगे बड़े स्क्रू लगाने से। तो बेहतर है आप जिस मोबाइल से जो स्क्रू निकालें वही आप दोबारा लगाएँ। ये आप चीज़ें फ़ोन खोलते हुए ध्यान में रखा करें कि हमने भाई सामान फ़ोन का कैसे कैसे निकाला है और कैसे कैसे वापसी लगाना है, ठीक है। तो अभी जल्दी से मैं इसके स्क्रू लगा लेता हूँ और उसके बाद एंड में इसका फिंगरप्रिंट लगाऊंगा, और उसके बाद जो है ना इसकी बैक जो है वो भी गम से लगेगी, ठीक है। तो जल्दी से मैं स्क्रू लगा लेता हूँ इसके। तो यहाँ पे इसके सारे स्क्रू मैंने लगा लिए हैं। अब इसका फिंगरप्रिंट लगाएंगे। ये रहा फिंगरप्रिंट, और इस फिंगरप्रिंट को आपने इसकी जगह पे रख के और इसका कनेक्टर लगा देना है। सिंपल, ये हमारा फिंगरप्रिंट लग गया। अब ये जो बैक है ये हमने लगानी है, और जो पहले बैक लगी हुई थी वो हम जब उतारें तो गम लगी हुई होती है, ठीक है। ये भी इस गम से लगेगी। तो जल्दी से ये गम लगा लेते हैं। गम आपने इसमें भी आपने ज़्यादा नहीं लगानी, इसमें तो बिल्कुल ही आपने हल्की हल्की गम लगानी है नॉर्मली, ठीक है। बैग अगर निकलती भी है बाद में कस्टमर की तो ये इतना इशू नहीं करती है, पैनल ज़्यादा इशू करता है, क्योंकि पैनल जो है ना महंगी चीज़ है। बैग इतनी महंगी नहीं होती। आपने हल्की गम लगानी है। हल्की इसलिए लगानी है कि कल को फिर कस्टमर को फ़ोन खुलवाना पड़े तो फ़ोन जो है ना उसका ईज़िली ओपन हो जाए, ठीक है। अगर आप ऐसी भर भर के गम लगा देंगे और ये जो दोबारा कोई और कारीगर इसको खोलेगा तो ये जो बैग होगी वो टूट तो जाएगी पर वो गम से हटेगी नहीं, उसको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी कारीगर को। तो लिहाजा इस बात का आप ख्याल रखें। आपने जो गम है वो हल्की हल्की लगानी है। हल्की हल्की गम लगाने के बाद आपने प्रॉपर इस तरह से बैक लगा देनी है इसकी, ठीक है। उसके बाद अब आपने इसके ऊपर टेप लगानी है। कुछ लोग टेप लगाते हैं
कुछ लोग रिंग रबड़ का यूज़ करते हैं और कुछ लोगों के पास एक टूल आता है जो पैनल लगाने के बाद जो है ना वो लगा दिया जाता है उसके ऊपर। ठीक है, सिम ट्रे भी लगा देता हूँ मैं। तो कुछ ये आपके ऊपर है कि आपने क्या चीज़ अभी यूज़ करनी है या इस्तेमाल करनी है। ठीक है, तो मैं टेप इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मैं टेप लगा देता हूँ जल्दी से अब इसके ऊपर। तो यहाँ पे हमारा फ़ोन हो गया रेडी, मैंने टेप लगा दी है। अगर आप इस तरह से टेप लगा रहे हैं तो टेप एहतियात से लगानी है, ज़्यादा खींचना नहीं है ताकि आपका पैनल के ऊपर मतलब दबाव ना आए, वरना दाग आ जाएगा पैनल के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है। कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।